हेलो एंड वेलकम टू वन मोर वीडियो गाइस। इन दिस वीडियो हम लोग गायरोस्कोपिक इफेक्ट देखेंगे ऑन प्लेन. ओके, सो फॉर प्लेन अगेन द सेम रूल इज एप्लीकेबल, राइट हैंड थंब रूल. ओके, नाउ दिस रूल अगेन सेज दैट अगर इस डायरेक्शन में रोटेशनल डायरेक्शन है तो आपने क्या करनी है, अपनी फिंगर्स को उस डायरेक्शन में रोल करना है. सी ऐसे रोल करोगे तो जो जो थंब का डायरेक्शन होगा वो होगा एक्सिस ऑफ दैट पर्टिकुलर ओमेगा या फिर एंगुलर डायरेक्शन. अभी प्लेन के इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी नहीं होती. ये होता है फ्रंट एंड, ये होता है रियर एंड. ओके, ये इधर अगर देखोगे तो राइट है एंड ये है लेफ़्ट. तो कभी भी आपने प्लेन के डायरेक्शन से राइट एंड लेफ़्ट को जज करना है. ओके, तो एक्चुअली अगर इस डायरेक्शन में प्लेन है तो ये लेफ़्ट हो जाएगा राइट, और ये डायरेक्शन हो जाएगी राइट. ओके, तो ये होते हैं बेसिक चीज़ें प्लेन के बारे में. इनमें कोई ऐसी टर्मिनोलॉजीज़ नहीं है. ओके, नाउ लेट अस बिगिन. सबसे पहले हम देखते हैं कि गायरोस्कोपिक इफेक्ट इसमें आएगा कि नहीं. ओके, ना ऐसी कौन सी चीज़ है जो रोटेट हो रही है. ऑब्वियसली ये चीज़ प्रोपेलर दोनों ही साइड में है, ठीक है, तो वो रोटेट हो रहा है. उसका एक्सिस हम लोग देखते हैं. चलिए नाउ मैं एक कंडीशन ले रहा हूँ दोस्तों. फर्स्ट कंडीशन. ओके, नाउ लेट मी टेल यू दोस्तों कि जो फॉर्मूला है वो सब जगह पे सेम है. इस पूरे टॉपिक में एक ही फॉर्मूला यूज़ होता है, आई ओमेगा ओमेगा पी. आई मीन्स मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ओमेगा कौन सा स्पीड है, रोटेशनल. ओमेगा पी क्या है, प्रेसिजनल स्पीड. अभी देखते हैं कि लेट अस से अगर मैं फ्रंट से देख रहा हूँ तो जो प्रोपेलर है वो क्लॉकवाइज घूम रहा है. ओके, एंड प्लेन जो है वो राइट टर्न ले रहा है. ओके, अभी प्लेन का राइट टर्न है तो इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना कि मैं कहाँ से देख रहा हूँ. प्लेन राइट टर्न ले रहा है, आप कहीं भी खड़े हो, प्लेन कौन सा टर्न ले रहा है, राइट. तो प्रोपेलर सबसे पहले ड्रॉ कर लेते. चलिए, ये है प्रोपेलर. ओके ओके वेट, इसका हम फ्रंट व्यू ड्रॉ करते हैं. नहीं, थोड़ा बड़ा वाला व्यू ड्रॉ कर लेते हैं. चलो, इसी से हो जाएगा. अज्यूम करो गाइस ये प्रोपेलर है. ओके, एंड अगर मैं यहाँ से देखूँ, फ्रंट से अगर हम देख रहे हैं, फ्रंट एंड से क्लॉकवाइज घूम रहा है. क्लॉकवाइज मतलब ये, ठीक है. अगर ये डायरेक्शन है दोस्तों, नाउ जस्ट ट्राई टू रोल योर फिंगर्स इन द डायरेक्शन ऑफ दिस रोटेशन. यू विल फाइंड कि थंब की डायरेक्शन ये है. ओके, सो दिस इज ओमेगा. ना प्लेन इज टेकिंग राइट टर्न. प्लेन अगर इस डायरेक्शन में मूव हो रहा है तो ये लेफ्ट आ गया, ये राइट आ गया. राइट टर्न मतलब कैसे, ऐसे, मतलब ये जो चीज़ है वो ऐसे घूम रही है. ओके, और इसको अगर प्रॉपरली ड्रॉ किया जाए तो ये एक्चुअली ऐसे हो रहा है. आई गेस ये आपको क्लियर है. देखिए, प्लेन ये टर्न ले रहा है, राइट टर्न ले रहा है, मतलब इस डायरेक्शन में हो गया. राइट लेफ्ट कैसे डिसाइड किया, ये प्लेन है, प्लेन का मूव है लेट से ये, तो ये आगे के डायरेक्शन में देख रहा है ना, तो उसका ये लेफ्ट होगा और ये राइट होगा. ओके, तो अभी ये वाला जो ये कौन सा एक्सिस है, ये ओमेगा है, ओमेगा पी है ये, राइट. ओमेगा पी का एक्सिस कैसे फाइंड आउट करेंगे. अगेन ट्राई टू रोल द फिंगर्स इन द डायरेक्शन एंड यू विल फाइंड कि इसका जो एक्सिस है वो डाउनवर्ड है. अभी इस डायग्राम को मैं यहाँ ड्रॉ करता हूँ. दिस इज़ ओमेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ गया ओमेगा पी. नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू रोटेट ओमेगा इन द डायरेक्शन ऑफ ओमेगा पी. तो इसका रोटेशन कैसे होगा, ऐसे होगा, राइट ना. ये ऐसे रोटेशन है, 90 डिग्री में रोटेट हो गया. ओके, ये क्या आ गया दोस्तों, ये एक्टिव कपल. और एग्जैक्टली अपोजिट में कौन आ गया, रिएक्टिव कपल. अगर रिएक्टिव कपल ऐसे है तो इसका डायरेक्शन कैसे होगा. देखिए ये डायग्राम, तो ये रिएक्टिव कपल ऐसे आया ना कुछ, ऐसे कुछ आया, राइट. देखिए ऐसे है. तो अगर आप रोल करोगे फिंगर्स को तो यू विल फाइंड कि इस डायरेक्शन में क्या होगा, रिएक्टिव गायरोस्कोपिक कपल आने वाला है. अभी इस प्लेन पे जाते हैं, इस प्लेन पे देखते हैं कि कैसा इफेक्ट होगा. तो देखिए, सबसे पहले इस डायरेक्शन में क्या था, ओमेगा. डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या था, ओमेगा पी. इस डायरेक्शन में कौन आने वाला है, रिएक्टिव कपल. रिएक्टिव कपल की वजह से जो मोमेंट जनरेट हो रही है वो कौन सी है, समथिंग लाइक दिस. तो इसकी वजह से होगा क्या दोस्तों, ये जो एंड है ये डाउनवर्ड जाएगा, ये एंड जो है वो ऊपर जाएगा. तो हैंस यू विल फाइंड कि जब भी प्लेन राइट टर्न लेगा उसका जो नोज़ है, नोज सेक्शन, जो इसको नोज सेक्शन बोलते हैं बेसिकली, नोज सेक्शन कहाँ जाता है, ऊपर जाता है. ओके, एंड टेल सेक्शन जो होता है वो नीचे जाता है. तो इसीलिए प्लेन के जो टर्न्स होते हैं वो आप फील कर सकते हो जब वो बेसिकली मूवीज़ में भी आप देखते हो कि अगर प्लेन राइट टर्न ले रहा है देन नोज़ ऊपर जाएगा एंड जो टेल है वो नीचे जाता है. तो दिस इज़ हाउ यू कैन अप्लाई गायरोस्कोपिक इफेक्ट टू द प्लेन. अभी इसमें अगर हम दूसरा एस्पेक्ट देखें, लेट अस से प्लेन लेफ्ट टर्न ले रहा है तो क्या होगा. ओके, तो ये इधर ड्रॉ कर देता हूँ मैं. प्लेन अगर लेफ्ट टर्न ले रहा है, फिर से मैंने ड्रॉ कर दिया ये
प्रोपेलर, अजीब बना दिया यार। राइट, नाउ अगेन वी आर लुकिंग फ्रॉम फ्रंट एंड लेट अस से दिस टाइम ये एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। तो अगर मैं यहाँ से देख रहा हूँ तो एंटी क्लॉकवाइज कैसे हो गया, ऐसे, और लेफ्ट टर्न ले रहा है। लेफ्ट टर्न मतलब ये टर्न है ना लेफ्ट, तो लेफ्ट मतलब उधर, तो मतलब ये कैसे घूम रहा है, ऐसे। तो फिर से मैंने क्या करना है, मैंने फिंगर्स को रोल करो उस डायरेक्शन में, तो ओमेगा का पता चलेगा, यही एक्सिस है, दिस इज ओमेगा। एंड अगर ओमेगा पी फाइंड आउट करने गए तो फिंगर्स इफ़ वी आर रोलिंग इन द डायरेक्शन ऑफ ओमेगा, तो इसका एक्सिस क्या है, ये ओमेगा पी। तो अभी इस एक्सिस को या फिर इस वेक्टर डायग्राम को अगर मैं ड्रॉ करना चाहूँ तो ऐसा कुछ आएगा, ओमेगा एंड दिस इज ओमेगा पी। राइट, फिर से मैं क्या करूँगा, इस ओमेगा को रोटेट कर दूंगा 90 डिग्री पे। तो ये आ गया कौन, गायरोस्कोपिक कपल। इसके एग्जैक्टली अपोजिट डायरेक्शन में क्या आएगा, रिएक्टिव कपल। तो कैन यू फील, यहाँ पे भी रिएक्टिव कपल सेम था, यहाँ पे भी रिएक्टिव कपल सेम है। रिएक्टिव कपल सेम है तो दोनों का इफेक्ट तो सेम ही था ना। नोज कहाँ जाएगा, अप जाएगा, एंड टेल कहाँ जाएगी, डाउन। ये क्यों हुआ, क्योंकि हमने एग्जैक्टली अपोजिट कंसिडर किया। हाँ, यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज कंसिडर किया एंड यहाँ पे लेफ्ट कंसिडर किया, जबकि मैंने यहाँ पे क्लॉकवाइज कंसिडर किया था एंड राइट टर्न कंसिडर किया था। एग्जैक्टली अपोजिट के लिए रिजल्ट जो होता है वो सेम ही होगा। ओके, अभी अगर इसका कैलकुलेशन देख ले तो दोस्तों क्या आएगा, कैलकुलेशन में आपको बोल देंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा बोलेंगे कि फाइंड आउट गायरोस्कोपिक कपल। तो आप क्या करोगे, सी इज इक्वस टू आई ओमेगा ओमेगा पी। राइट, तो अभी इसमें ओमेगा कैसे निकालते हैं, 2πn/60। ओके, उसके बाद लेट अस से ये क्या है, इंजन का आरपीएम, ये इंजन का आरपीएम, तो 2πn/60। ओमेगा पी जो होता है दोस्तों, ओमेगा पी क्या होता है, टर्निंग रेडियस। लेट अस से ये प्लेन है और ये टर्न कर रहा है, ठीक है, टर्न कर रहा है इस डायरेक्शन में, ये इसकी रेडियस है। तो अभी ये जो ओमेगा होता है, और लेट अस से ये इसकी स्पीड है वी लीनियर स्पीड है, तो यहाँ पे मैं वी इज इक्वल टू आर ओमेगा इक्वेशन अप्लाई कर सकता हूँ। ये आर क्या होगा, कैपिटल आर, वी क्या होगी, लीनियर स्पीड, एंड ओमेगा इज नथिंग बट ओमेगा पी। ओमेगा पी इज नथिंग बट वेलोसिटी ऑफ प्रेसिजन, ठीक है। तो ओमेगा पी आपको पता चल जाएगा क्या आएगा, वी अपॉन आर। ओके, आई गेस इट इज़ क्लियर, ठीक है। तो ये इक्वेशंस ऐसे होते हैं। अच्छा, आई की वैल्यू डायरेक्टली दे देते हैं, नहीं तो बोलेंगे मास कुछ दिया है और उसके पास रेडियस ऑफ गायरेशन है, तो आप m के स्क्वायर से सीधा मास निकाल लोगे। तो इसमें कैलकुलेशन कुछ नहीं है, इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है ये इफेक्ट जज करने। तो मैंने जो आपको तरीका बताया उससे आप किसी भी चीज़ का इफेक्ट जो है वो जज कर सकते हैं। राइट, चलिए अभी शिप का एक प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं। शिप का ये जो है वो प्रॉब्लम, इसमें मैंने सब केसेस कवर कर लिए। ओके, अ टर्बाइन रोटर ऑफ शिप हैज़ मास 3500 kg, मास दे दिया है 3500 kg, रेडियस ऑफ गायरेशन मतलब k 0.45 मीटर, स्पीड दे दी है n 300 आरपीएम। किसका स्पीड है, ऑब्वियसली प्रोपेलर का स्पीड है। तो ओमेगा कैसे निकाल सकते हैं, 2πn/60 से, ठीक है। डिटरमाइन द गायरोस्कोपिक कपल एंड इफेक्ट ऑन द शिप। राइट, अभी क्या बोला है देखिए, सी टर्बाइन रोटर शिप हैज मास दिस एंड रेडियस ऑफ गायरेशन 300 क्लॉकवाइज। ओके, व्हेन लुकिंग फ्रॉम स्टर्न, स्टर्न कौन सा एंड था, देखिए फिर से एक बार अगर मैं आपको क्लियर कर दूं तो व्हाट वाज स्टर्न बेसिकली, सी इन दिस डायग्राम यू विल फाइंड दैट ये एक्चुअली है क्या है ये दोस्तों, ये शिप का जो फ्रंट पार्ट है, ओके, पीछे वाला जो पार्ट होता है वो होता है एफ्ट, और आगे वाला पार्ट ये है। अभी आपको यहाँ क्या बोला है, वेट, आपको क्या बोला है बेसिकली दैट शिप रोटेट्स, शिप, ओके, यहाँ इधर स्पीड क्या है 3000 आरपीएम क्लॉकवाइज व्हेन लुकिंग फ्रॉम स्टर्न। ओके, डिटरमाइन गायरोस्कोपिक इफेक्ट। राइट, तो अभी यहाँ पे स्टर्न क्या है, एक डायग्राम है वो मैं आपको बताता हूँ और उससे हम ये फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो दिस इज़ द इमेज, ये इमेज आ गई है, आप देख सकते हो। ये जो पीछे वाला पार्ट है दोस्तों इसको बोलेंगे स्टर्न, या फिर इसको और एक बोलते हैं आफ्ट। आगे जो पार्ट होता है उसको बोलते हैं बो, इधर होगा पोर्ट एंड देन स्टारबोर्ड। अभी हमें करना क्या है, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे इफेक्ट जो है वो एक्सप्लेन कर देता हूँ सो दैट आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा एंड हम न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। चलिए
तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको मैं यहाँ मूव कर देता हूँ। ओके, क्लॉकवाइज व्हेन लुकिंग फ्रॉम स्टर्न, स्टर्न से अगर देख रहे हैं मतलब कहाँ से देख रहे हैं, पीछे से देख रहे हैं, राइट। तो लेट अस से ये शिप है, शिप को अगर मैं पीछे से देख रहा हूँ तो मुझे कौन सा रोटेशन मिल रहा है, क्लॉकवाइज। ओके, पीछे से देखने पे लेट अस से दिस इज अ शिप लुकिंग फ्रॉम दिस साइड, स्टर्न है, राइट। क्या बोल रहा है, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज मतलब लाइक दिस। ओके, एंड डिटरमाइन द गायरोस्कोपिक इफेक्ट। ना फर्स्ट कंडीशन, व्हेन शिप इज स्टीयरिंग टू लेफ्ट, लेफ्ट में जा रही है। अभी ये शिप है, अगर इसका फ्रंट एंड ये है तो ये लेफ्ट हो गया, या राइट हो गया। शिप लेफ्ट में जा रही है मतलब इस डायरेक्शन में टर्न ले रही है। अब इन दो वेक्टर्स को सेपरेट कर लीजिए। चलिए, ये हो गया अपना ओमेगा, ये हो गया ओमेगा पी। ना ओमेगा ओमेगा पी, इसके एक्सिस कैसे फाइंड आउट करते हैं हम, इसके एक्सिस फाइंड आउट करते हैं बाय रोलिंग योर फिंगर्स। ओके, चलो, तो ओमेगा का एक्सिस कैसे आएगा, ये अगर ओमेगा है, इसको अगर रोल करेगा तो यू विल फाइंड ओमेगा इन दिस डायरेक्शन। और ओमेगा पी कैसे होगा, अगेन रोल द फिंगर्स इन द डायरेक्शन ऑफ ओमेगा, यू विल फाइंड जो थंब है वो ऊपर जा रहा है, तो यहाँ से आएगा ओमेगा पी। तो फिर से हमने करना क्या है, हमने रोटेट करना है। तो ये इधर इसको रोटेट कर दिया, ये क्या आ गया दोस्तों, एक्टिव गायरोस्कोपिक कपल। एग्जैक्टली अपोजिट में आ गया रिएक्टिव। रिएक्टिव अगर ऐसा आता है तो हमें पता है कि इस डायरेक्शन में ओमेगा आता है, इस डायरेक्शन में क्या आता है, जो कपल होता है उसका रिजल्ट आता है, रिएक्शन आती है, ओमेगा नहीं आता, ओमेगा इधर है। तो अभी हम क्या करते हैं, ये जो शिप है इस पर ये एक्सिस ड्रॉ करने का ट्राई करते हैं। ये फर्स्ट आ गया तुम्हारा ओमेगा एक्सिस, ऊपर आ गया ओमेगा पी, इस डायरेक्शन में कौन आ गया, इस डायरेक्शन में रिएक्टिव गायरोस्कोपिक कपल, राइट। ये इस डायरेक्शन में रिएक्टिव गायरोस्कोपिक कपल, इसकी वजह से जो मोमेंट बन रही है वो कैसी है, इन दिस डायरेक्शन। ठीक है, तो इससे होगा क्या है, ये जो पार्ट है वो कहाँ जाएगा, नीचे, ये जो पार्ट है वो कहाँ जाएगा, ऊपर। ठीक है, तो इसका इफेक्ट क्या है, बेसिकली इसका इफेक्ट है जो फ्रंट पार्ट है, मतलब बो जो है वो ऊपर जा रहा है एंड स्टर्न जो है वो नीचे जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे इफेक्ट लिया है, रिएक्टिव गायरोस्कोपिक कपल इज टू रेज द बो एंड लोअर द स्टर्न। ये ऐसे लिखना है आपको। अभी कैलकुलेशन पे आ जाते हैं, ये सब चीज़ें मिटा देता हूँ मैं, राइट। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायग्राम की अभी कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए, दिस इज 2000 आरपीएम, तो ओमेगा निकाल लिया मैंने 2πn/60। ना ओमेगा पी कैसे निकालते हैं, देखिए शिप जो है वो टर्न ले रही है, टर्निंग की कुछ रेडियस होगी r एंड इसकी कुछ लीनियर वेलोसिटी होगी। तो अभी जो फॉर्मूला होता है दोस्तों, v इज इक्वल टू आर ओमेगा, उसमें जो ओमेगा है ये ओमेगा पी है। तो v, यहाँ पे v आपको दिया है 36 किलोमीटर पर आवर, 36 इंटू 5/18, ये क्यों, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए। आर मतलब जो कौन सा टर्न है, जो रेडियस है, किसकी रेडियस, टर्निंग रेडियस 100 इंटू ओमेगा पी, यहाँ से आपको क्या आ जाएगा, ओमेगा पी आ जाएगा। ओके, उसके बाद आई कैसे निकालते हैं, एम के स्क्वायर, एम का वैल्यू जो भी है वो ले लीजिए, के का वैल्यू ले लीजिए, आई का वैल्यू फाइंड आउट कर दीजिए। ठीक है, तो ये हो गया। आप फिर से क्या करोगे, सी इज इक्वल टू आई ओमेगा, ओमेगा पी में पुट कर दोगे, आपको आंसर आ जाएगा, राइट। इसमें समझने वाली बात सिर्फ ये है, ओमेगा पी कैसे निकालना है, टर्निंग रेडियस से ही ओमेगा पी आता है। ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट सिचुएशन in which the ship is about to pitch. चलो, सेकंड कंडीशन, when ship is pitching in a simple harmonic motion and bow is falling with maximum velocity. bow is falling मतलब bow कहाँ जा रहा है, नीचे जा रहा है। देखिए मैं क्या करता हूँ, अभी सबसे पहले इसका लेट अस से ये शिप है, अभी अज्यूम करो ये शिप है, इसका बो इज फॉलिंग मतलब नीचे जा रहा है बो। ओके, एंड सिमिलरली जो बाकी कंडीशन है वो सेम है, बाकी कंडीशन सेम मतलब जो यहाँ से रोटेशन हमने देखा था, इसको फिर से 3D में बनाते हैं। See, this was rotating in clockwise direction and now bow is falling, bow is falling मतलब ये पार्ट नीचे जा रहा है। सो इसका अगर मैं वेक्टर डायग्राम बनाऊँ फिर से, तो दिस वेक्टर मीन्स रोटेटिंग द फिंगर्स इन द डायरेक्शन, तो ये आ गया ओमेगा। ओके,
एंड इस डायरेक्शन में अगर है, देखिए ये डायरेक्शन है ना, इट इज़ गोइंग डाउनवर्ड, तो इस डायरेक्शन में अगर आप रोटेट करोगे फिंगर को तो यू विल फाइंड कि ऐसे डायरेक्शन में आ रहा है ओमेगा पी सी। नाउ इफ़ वी रोटेट दिस ओमेगा इन द डायरेक्शन ऑफ ओमेगा पी बाय 90 डिग्रीज, ये क्या आ गया दोस्तों, एक्टिव कपल, एंड ऊपर जाने वाला क्या गया, रिएक्टिव कपल। तो ऊपर अगर ये एक्सिस है तो ये रिएक्टिव कपल है। अगर रिएक्टिव कपल ऐसा है तो इसका जो रिजल्ट होता है वो कैसे होगा, ऐसे होगा। अगेन कैसे किया, राइट हैंड थंब रूल से। तो अगर मैं फ्रंट व्यू से देखूं, सॉरी टॉप व्यू से देखूं, टॉप व्यू से ये शिप है, तो इस पर कौन सा कपल एक्ट हो रहा है, देखिए ऐसा कपल एक्ट हो रहा है, ये वाला। तो ये क्या करेगा, ये जो बो है उसको इस डायरेक्शन में शिफ्ट करेगा, एंड ये क्या है, स्टर्न को कौन सी डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। अब ये डायरेक्शन कौन कौन सी है, देखो बो एग्जैक्टली जाएगा कौन सी डायरेक्शन में, पोर्ट के डायरेक्शन में, स्टर्न जाएगा स्टारबोर्ड के डायरेक्शन में। तो सिमिलरली हमने यहाँ पे इफेक्ट लिखा है, देखो ओके इसमें इन्होंने इफेक्ट पूछा ही नहीं है, मैंने आपको फिर भी इफेक्ट बता दिया। ओके तो इफेक्ट क्या है, इफेक्ट आप कैसे लिखोगे, देखो ऑब्वियसली ऐसे अगर कपल लगेगा तो बो विल मूव टूवर्ड्स पोर्ट एंड स्टर्न विल मूव टूवर्ड्स स्टारबोर्ड, ये आपका इफेक्ट होगा। ओके तो अभी इसमें फाइनल जो कैलकुलेशन है वो कैसे करना है, इसका फाइनल कैलकुलेशन जो है थोड़ा अलग है। नाउ रिमेंबर दिस, जो फॉर्मूला हम लिख रहे हैं आई इज इक्वल्स टू C is equals to I omega P. I will remain same mk square, omega will remain same 2 pi n by 60। सिर्फ और सिर्फ चेंज जो होता है वो ओमेगा पी होता है। अब ये कैसे चेंज होता है, सीयर ये जो शिप है दोस्तों, इसका पिचिंग जो होता है वो कभी भी ऐसे होता है, इतने एम्पलीट्यूड में होता है। तो मतलब शिप ऊपर जाएगी एंड देन मीन पे आएगी, फिर से डाउन करेगी, फिर से मीन पे जाएगी, फिर से ऊपर जाएगी। तो पिचिंग जो होती है वो ऐसे होती रहती है। तो जो टोटल एंगल है वो हमें दिया है, देखिए व्हेन द शिप इज पिचिंग इन सिंपल हार्मोनिक मोशन, बो इज फॉलिंग विद मैक्सिमम वेलोसिटी, टाइम पीरियड जो है वो 40 सेकंड दिया है, एंड एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जो है वो 12 डिग्रीज दिया है। 12 डिग्रीज मतलब ये 12 डिग्रीज है टोटल। अब इसको अगर हाफ कर दे 6 हम लोग जो है वो आधी कंडीशन में इसको सॉल्व कर रहे हैं, मतलब व्हेन बो इज फॉलिंग डाउन, तो हाफ कंडीशन में हम इसको सॉल्व कर रहे हैं, तो 6 डिग्री अपना एंगल आने वाला है। नाउ ओमेगा पी का फॉर्मूला क्या है, सी ओमेगा पी इज इक्वल्स टू जो एंगल है मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा 1। नाउ व्हाट इज ओमेगा 1, ओमेगा 1 इज नथिंग बट 2 पाई अपॉन टाइम पीरियड। ये आपने वाइब्रेशन में पढ़ा होगा फॉर्मूला। टाइम पीरियड ऑफ पिचिंग दे दिया यहाँ पे 40। ओके एंड ये फाई मतलब क्या है, हाफ एंगल। हाफ एंगल मतलब कौन सा एंगल, सी फिर से शिप पिच कैसे करेगी, सबसे पहले वो मैक्सिमम पे जाएगी, उसके बाद मीन पे आएगी, फिर से मिनिमम पे जाएगी। ठीक है, तो वो हार्मोनिक वे में पिच करती है। टोटल एंगल हमें दिया है 12, तो हाफ ऑफ एंगल जो है वो 6 आएगा। तो अगर हमें ओमेगा पी निकालना है तो ओमेगा पी इज़ 5 इंटू ओमेगा 1, वेयर ओमेगा 1 क्या है 2 पाई अपॉन टाइम पीरियड ऑफ पिचिंग विच इज़ गिवन 40। फाई कितना दिया है, फाई इज़ नथिंग बट हाफ एंगल होता है, तो कितना है देखिए 6 इंटू ऑब्वियसली पाई बाय 180 हम कर देंगे। ठीक है, तो अपना जो फाइनल आंसर आ गया वो कैसे आएगा दोस्तों, C इज इक्वल्स टू आई ओमेगा इंटू ओमेगा पी। ओमेगा पी कहाँ से आया, ये यहाँ से। ओमेगा क्या है 2 पाई n बाय 60 एंड आई क्या है mk स्क्वायर। तो आई होप ये आपको क्लियर है। देखिए इन्होंने भी वही किया है और ये आंसर आ गया। ठीक है, तो इसमें इंपॉर्टेंट याद रखने वाली चीज़ क्या है, ओमेगा 1 का फॉर्मूला आपने याद रखना है, ओमेगा पी याद रखना है, एंड ये जो फाई है ये हाफ क्यों किया ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिंपल हार्मोनिक मोशन चल रहा है मैक्सिमम से मिनिमम, जबकि हम स्टडी कभी भी किसका करते हैं, मीन से मिनिमम या फिर मीन से मैक्सिमम। अगर बोलता है कि बो इज़ राइजिंग, इसका मतलब क्या है, मीन से हम मैक्सिमम का स्टडी कर रहे हैं। अगर बो इज़ फॉलिंग बोला है तो मीन से मिनिमम का स्टडी कर रहे हैं। राइट, आई होप दिस इज़ क्लियर टू यू। सो दिस इज़ गायरोस्कोप। ये जो चीज़ें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हम जो टू व्हीलर है इसका भी केस डिस्कस करेंगे इन कमिंग वीडियो। ओके, सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड बेस्ट ऑफ लक।